गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो आज मैं बना रही हूँ शीरा, जो कि जब बच्चों को कोल्ड हो जाता है, कोल्ड कफ हो जाता है तो उनको वो देना चाहिए। तो मैंने ये 6 टीस्पून लिया है घी। अब मैं इसमें 1/4 2 टाइम मैं इसमें बेसन ऐड करूँगी। 1/4 2 टाइम बेसन ऐड करूँगी। ये देखें, ये हो गया 1 टाइम एंड दिस इज 2nd टाइम। अब इसको स्टर करके मिक्स करेंगे 10 मिनट तक। इसमें 1.5 कप पानी ऐड करने के लिए मैं इधर साइड में पानी बॉईल कर रही हूँ। अब मुझे इसको रोस्ट करते करते 4 मिनट हुए हैं, अभी बस 5 मिनट तक और इसको मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। इधर आप देख सकते हैं पानी बॉईल हो चुका है और अब मेरा घी सेपरेट हो गया है, सेपरेट हो रहा है। तो अब मैं इसमें 1.5 कप पानी ऐड करूँगी। आपको मैंने दिखाया था मेरा पानी बॉईल हो चुका है। ये मैंने पानी ऐड किया। ओह माय गुडनेस, ½ कप और लूँगी, बस हो गया। अब इसको स्टिर करेंगे स्लोली स्लोली। तो ये देखें, पानी ऐड करने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की है। और उधर मैंने ड्राई फ्रूट रोस्ट करके रखा हुआ है, इसमें ऐड करूँगी। और अब इसमें मैं 1/4 गुड़ ऐड करूँगी, जैगरी पाउडर। इसको मिक्स करेंगे। मैंने एक गलती कर दी। क्या हुआ, मैंने आपको बेसन का मेजरमेंट सही बताया लेकिन पानी का मेजरमेंट सही नहीं बताया। मैंने पानी 3 कप ऐड किए हैं इसमें। और आप देख सकते हो रनी कंसिस्टेंसी है। बच्चे बीमार रहते हैं तो उनको थोड़ा रनी जैसी चीज़ें ही चाहिए होती हैं, जो इजीली आप खा भी सकें, उन्हें दिक्कत ना हो। तो ये मैं इलायची ऐड कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स ऐड करने के बाद ये मेरे ड्राई फ्रूट्स उसमें स्विमिंग करते हुए मिसी से हाय गाइस। क्या हुआ मिसी तुझे? कफ हो गया है? वो अपने टेंट को दिखा रही है। बेसन का सीरा इज रेडी टू सर्व। मिसी ने इतना फिनिश कर दिया है, बस इतना सा रह गया है। मिसी, हाउ इज द शीरा? बहुत अच्छा है। ठीक, तो अभी मैं खा के देखती हूँ कि मैंने एक्चुअली कैसा बनाया है। नाइस, क्योंकि मैंने जैगरी थोड़ा कम डाला था कंपेयर टू बेसन का मेजरमेंट, तो ठीक है, अच्छा है। मेडिसिन वाइज गुड, स्वाद भी है।